अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, ये देखें ये मशीनरी, ये देखें कंक्रीट पंप है ये, और कंक्रीट वाली गाड़ी आई हुई है। ये इसमें कंक्रीट डालती है। और ये मशीन जो आपको नज़र आ रही है ये है कंक्रीट पंप। और ये तकरीबन 7वें फ्लोर पर ये माल शिफ्ट कर रही है। ये वो मशीन है जो आपको सब्ज़ कलर की नज़र आ रही है। ये आपको मैं दिखाता हूँ। ये देखें, ये मशीनरी है, इसमें काफ़ी सारे पंप लगे हुए हैं। ये इसका नाम लिखा हुआ है जो आपको नज़र आ रहा है। और ये वो गाड़ी है जो कंक्रीट किया है। ये देखें।